कुछ पंखे का सैंपल आपको दिखा रहा हूँ जो कि मार्केट में मिल जाता है, सेम मोटर बनते हैं। इसको 3 स्प्लिट कहते हैं, मल्टी कलर वाइट और ब्लैक होता है। स्टोरमी जो आती है इसके बाद जो हम इसकी बात कर रहे हैं, इसके अंदर भी कलर आता है वाइट, रेड और ब्लैक। और उसके बाद जो बिल्डर फ्लैट है इसके अंदर भी आपके सामने मल्टी कलर है। और उसके बाद जो आएगा आपका गैस फैन, जो किचन फैन यूज़ होता है, ये भी सेम आपको साइज़ ऊपर नीचे हो सकता है। और उसके बाद जो भी पंखा मैं दिखाऊंगा सिंपली है कि जो भी पंप किस टाइम में बनते हो आपको मिल जाएंगे। तो प्रॉपर आप मुझे कमेंट कीजिएगा आपको चाहिए तो मैं होलसेल के लिए आपसे मैं जुड़ सकता हूँ, आपसे मैं बात करता हूँ, बिल्कुल गारंटी के साथ, एक विश्वास के साथ मैं व्यापार कर सकता हूँ। मुझे कमेंट कीजिए अगर आपको चाहिए तो, पूरे विश्वास के साथ आइए, एक बारी हमसे मिलिए। आप नीचे कमेंट कीजिएगा आपको माल चाहिए तो।